डे वन ऑफ 5 मीम साउंड इफेक्ट। अगर तुम एडिटिंग करते हो ना तो तुम्हें पता ही होगा कि बिना साउंड इफेक्ट के वीडियो कितना खराब लगता है। तो ये रहे आज के 5 मीम वायरल साउंड इफेक्ट्स। अब देख तू, अब देख तू, अब तू गया बेटा, अब तू गया, देख तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे। अब बोल, अब बोल। हाय हाय, इतना सुकून। आ रहा हूँ बहनचोद, गाना घुस जाओ इंसान के। कमेंट में 5 मीम करके कमेंट करो, मैं आपको भेज दूंगा।